अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप फ्रेंड। मैं हूं अदनान अली और आप मेरा चैनल देख रहे हैं अदनान अली। तो फ्रेंड, आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है क्योंकि मैं आपको बहुत ही प्यारी चीज़ बनाना सिखाऊंगा। फ्रेंड, आपको पता है गर्मी आ चुकी है और गर्मियों में परिंदों को पानी की बहुत सख्त ज़रूरत होती है। हर परिंदों को प्यास लगी होती है। तो हम परिंदों के लिए बर्ड्स वाटर फीडर बनाना सिखाएंगे आपको। मेरे सामने ये जामशीरी की खाली प्लास्टिक बोतल है और इसके साथ में आपको बर्ड्स फीडर यानी बर्ड्स वाटर फीडर बनाना सिखाऊंगा। तो चलिए फ्रेंड, बिना टाइम ज़ाया किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि किस तरह वाटर फीडर बनाया जाता है। तो लेट्स गो स्टार्ट। सबसे पहले आपने लेनी है एक जामशीरी की खाली बोतल। उसके बाद आपने लेनी है एक एल्फी। उसके बाद लेने आपने ये नट, दो हो जाए, दो आपने लेने हैं। तीसरे नंबर पे ये प्लास्टिक बॉक्स आ गया। उसके बाद आ गया हमारे पास ये, और उसके पास ये आ गया हमारे पास, ये आपको मैं चीज़ दिखा रहा हूँ, गन मशीन। तो चलिए अब बनाते हैं किस तरह बनाई जाती है। लेट्स गो।